अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ट्रैक्टर सेल प्राइस पाक यूट्यूब चैनल। दोस्तों आपके सामने आज 2004 मॉडल फिएट 640 और मुकम्मल बंद बिल्कुल ज़बरदस्त ट्रैक्टर लेकर हाज़िर हुआ। फॉर सेल ट्रैक्टर रिव्यू कीजिए, साथ मुकम्मल आपको इसकी तफसील इस वीडियो में बताता जाऊँगा। छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर ज़रूर कर दें। तो आप देख सकते हैं जी, ओवरऑल ट्रैक्टर की कंडीशन बिल्कुल ज़बरदस्त है। बात की जाए टायरों की तो टायर इसके जो हैं बिल्कुल पिछले टायर पूरे हैं, नज़दीक से भी देख सकते हैं, या आप इसका रिव्यू कर रहे हैं नज़दीक से भी, और बैक साइड से लिंक के देख सकते हैं। ऊपर से मडी गार्डों की कंडीशन भी बिल्कुल पूरी है और शो भी देख सकते हैं। पेटी इसी तरह बिल्कुल ज़बरदस्त है, मुकम्मल बंद ट्रैक्टर है, कहीं से कोई खुला हुआ नहीं है। अगले टायर इसके कमज़ोर हैं, बाकी स्पिंडल आगे अगले स्पिंडल धड़ियाँ वगैरह, बैटरी सेल्फ स्टार्ट, मैकेनिकल इंजन गेयर हिस्सा पंप हर चीज़ बिल्कुल ज़बरदस्त है। मौके पे ट्रैक्टर में कोई काम वगैरह नहीं है। और नज़दीक से भी इसकी पेटी देख सकते हैं और फ्रंट से भी अगली साइडों से भी टायर देख सकते हैं जी, बिल्कुल ज़बरदस्त है। किसी दोस्त को भी पसंद आ जाए, डील अपने हिसाब से कर सकते हैं। आपको आपकी आसानी के लिए नंबर मालिकान का दे दिया जाएगा, रब्ता करके मुकम्मल डील कर सकते हैं। कोई मालूमात रह जाती है तो वो भी आसानी के साथ ट्रैक्टर मालिकान से ले सकते हैं। रिम देख सकते हैं बिल्कुल ज़बरदस्त है, किनारियों में से जाके लगा हुआ है। 4 मॉडल के एतबार से बिल्कुल जेन्युइन हालत में रिम है। ऊपर से भी बॉडी गार्ड कहीं से टूटे हुए नहीं है। तो बैक साइड से भी देख सकते हैं, ट्यूब हांडा बिल्कुल साफ़ है, इसका नंबर शंबर लगा हुआ है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह क्लियर हैं। और मालिकान का नंबर दे दिया जाएगा, रब्ता करके डिमांड भी पूछ सकते हैं और अपने हिसाब किताब से डील भी कर सकते हैं। रिव्यू करते जाइए, अगली वीडियो में हाज़िर होते हैं। दुआ में याद रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।